नमस्कार फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर नीरज अपने चैनल बाबा होमियो नीले में आप सभी का यथोचित अभिवादन करते हैं। आज हम लोग जानेंगे खराटे के समाधान से संबंधित कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन के विषय में। और एक चीज हम लोग जानेंगे कि यह खराटे होती क्यों है, साथ ही ऐसी कौन सी चीज है जिस पर अगर हम ध्यान देते हैं और मेडिसिन लेते हैं तो हमारी जो या स्नोरिंग की समस्या है वह जल्द ठीक हो जाएगी। पहले जानते हैं कि यह खराटे आती क्यों है। जब कोई नींद के दौरान सांसें लेता और छोड़ता है तो गर्दन के सब टिश्यूज में एक तरह का कंपन होता है, यानी कि वाइब्रेशन होता है। ऐसा होने पर खराटे की आवाज आती है। सभी लोगों में ऐसी ही प्रक्रिया होती है, लेकिन कुछ लोगों में इतनी तेज आवाज आती है कि खराटे साफ सुनी जा सकती है। और यही तेज आवाज जो खराटे का रूप ले लेती है सभी को परेशान करती है। सोने वाले तो निश्चिंत रहते हैं, लेकिन अगर उसके बगल में जो सो रहे हैं वे परेशान हो जाते हैं। अगर बगल में लाइफ पार्टनर सोई हुई है तो उसे उस नींद में प्रॉब्लम आने लगती है, वह इरिटेट हो जाती है, उसे नींद नहीं आती है, वह आपको जगा सकती है क्योंकि उसको सोने में प्रॉब्लम हो रही है। और वह अगर आपको जगा दे रही है, आप गहरी नींद में हैं तो आपको भी प्रॉब्लम आ जाती है। इसलिए यह खराटे की जो समस्या है उस व्यक्ति के साथ साथ अगल बगल में सोने वाले लोगों को भी भारी प्रॉब्लम उत्पन्न करती है। इसलिए खराटे की जो समस्या है इसका समाधान आवश्यक है, और इसका समाधान आपको होम्योपैथी मेडिसिन में है। बगैर कोई साइड इफेक्ट दिए यह होम्योपैथिक मेडिसिन आपकी समस्या को दूर कर देगा। आइए जानते हैं खराटे आने के कौन से मुख्य कारण है। खराटे आने के जो पहली कारण है वह है अल्कोहल लेना। अगर आप अल्कोहल के आदी हैं, अल्कोहल ले रहे हैं, तो आप इससे जितनी जल्द हो दूर हो जाएं। अल्कोहल लेना बिल्कुल बंद कर दें। दूसरी जो कारण है, अगर आप किसी एलर्जी से ग्रसित हैं तब भी आपको खराटे आ सकती है। तीसरी कारण आपको मोटापा है। अगर आपका वजन बढ़ा हुआ है तो आपको खराटे की समस्या हो सकती है। फ्रेंड्स, अगर आपको साइनस की प्रॉब्लम है तो खराटे की समस्या हो सकती है। साथ ही अगर नाक की आंतरिक संरचना में कुछ प्रॉब्लम है, कुछ गड़बड़ी है, कुछ दिक्कत है, तो भी यह खराटे की समस्या आ सकती है। नाक की आंतरिक संरचना में अगर कोई गड़बड़ी होती है तो सांस लेने वाली रास्ता यानी कि एयरवे ब्लॉक होने लगती है और एक वाइब्रेशन पैदा होता है। नतीजा खराटे की आवाज आने लगती है। इसकी एक और कारण आनुवंशिक भी है। जिसके माता पिता में यह समस्या रही हो, स्नोरिंग की समस्या अगर उनके माँ बाप में है तो बच्चों में भी खराटे की समस्या होने की प्रबल संभावना रहती है। और अगर माँ बाप को है तो बच्चों में भी यह समस्या आ जाती है। खराटे रोकने के लिए कुछ बातों पर मेडिसिन लेने से पूर्व आपको ध्यान देना बहुत ही जरूरी है। सबसे पहली है अल्कोहल से आप दूरी बनाकर रखें। अगर आप शराब लेते हैं, अल्कोहल ले रहे हैं, तो उसे जितनी जल्द हो बंद कर दें, उससे दूरी बना ले। क्योंकि जब आप अल्कोहल लेते हैं तो मांसपेशियां इतनी रिलैक्स हो जाती है कि एयरवे सिकुड़ जाती है, और एयरवे सिकुड़ जाने के चलते जब आदमी सांस लेता है तो खराटे आने लगती है। अगर आपका वजन कंट्रोल में नहीं है, यानी कि आप मोटापे के शिकार हैं, तो आप वजन को कंट्रोल करें, खान पान पर विशेष ध्यान दें, योगा करें। अगर ये सब पर ध्यान देते हैं, साथ ही मैं जो मेडिसिन बताने जा रहा हूं होम्योपैथ की, इसको अगर आप लेते हैं तो यह समस्या बहुत जल्द ठीक हो जाती है। फ्रेंड्स,
जब आप होम्योपैथिक दवा ले तो आप कच्चे लहसुन प्याज लेना बंद कर दे, कोई भी सुगंधित वस्तु ना ले। साथ ही आपसे एक आग्रह है कि जिन्होंने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक अवश्य करें। फ्रेंड्स, इसकी जो पहली मेडिसिन है वह है ओपियम 30 पाउंड। अगर आप में कब्ज की शिकायत है, गहरी नींद में आपको खराटे आती है, तो ओपियम 30 पाउंड 2 बूंद दवा 3 बार करके कुछ दिनों तक ले। यह स्नोरिंग की सबसे अच्छी दवा है। इसे आप किसी भी होम्योपैथिक के मेडिकल शॉप पर 30 ml का पैक खरीद सकते हैं और इसकी 2 बूंद दवा सुबह बासी पेट, दोपहर और शाम को लें। ओपियम इसकी बहुत ही अच्छी दवा है। फ्रेंड्स, इसकी जो दूसरी दवा है वह है हिपोजिनम। हिपोजिनम 30 पाउंड, इसकी भी 2 से 3 बूंद दवा 3 बार करके ले। दवा जब ले तो आप खाली पेट रहे। फ्रेंड्स, हिपोजिनम की जो सिम्टम्स है वह है गहरी नींद में मुंह खुली हुई अवस्था में खराटे आना। स्नोरिंग की जो समस्या आती है वह गहरी नींद में और साथ ही मुंह खुली हुई हो तो हिपोजिनम 30 पाउंड 2 से 3 बूंद दवा 3 बार करके ले, आपकी यह समस्या बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तीसरी जो दवा है वह है लेमना माइनर। अगर आपको साइनस की प्रॉब्लम है, उसके चलते खराटे की समस्या आ रही है, तो लेमना माइनर 30 पाउंड 2 बूंद दवा 3 बार करके। एक और समस्या है और बहुत कम देखने को मिलती है लेकिन बहुत ही यूनिक है, वह है बच्चों में खराटे की समस्या। अगर छोटे बच्चों में खराटे की समस्या आ रही है तो इसकी जो मेडिसिन है वह है चाइना 30 पाउंड। इसकी 1 से 2 बूंद दवा 3 बार करके बच्चे को दे, उसकी खराटे की समस्या ठीक हो जाती है। फ्रेंड्स, मैंने जो भी मेडिसिन बताई यह आपकी जानकारी के लिए थी। जब भी आप कोई मेडिसिन ले, आप नजदीकी होम्योपैथिक डॉक्टर को सर्च करें, उनसे संपर्क करें, उसके बाद ही मेडिसिन का प्रयोग करें। थैंक यू, धन्यवाद।